ये देखिए इवनिंग पीरियड में पीकॉक डांस करता हुआ और उसके पास 2 फीमेल पीकॉक उसको सिंग करते हुए वॉच करते हुए। प्रथम दृष्टया ये इग्नोर करते हैं, लेकिन उनका ये सेक्सुअल बिहेवियर है, पूरा टारगेट उनका टॉर्क पर होता है। टॉर्क माने चांदा। और यदि उनको ये चांदे का कलर और आकार भाग गया तो इसके साथ मेटिंग करेंगे। ये नाचने वाला मेल होता है।